Hello students, I hope you all are doing well at home. Today we will start with the next chapter of English literature, that is Sniffles the crocodile and Punch the butterfly. Now, Sniffles was the name of the crocodile and Punch was the name of the butterfly. Now, this chapter is based on protecting animals. It means we should take care of animals. हमें एनिमल्स की केयर करना चाहिए, उनको नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए. Okay, now let us read the chapter first. See what is given in the beginning. Can a crocodile that is not brave save his friend and become a hero? Okay, इसमें क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है इस चैप्टर में शुरू कि जो क्रोकोडाइल वो बिल्कुल भी ब्रेव नहीं था, उसके अंदर कुछ भी ब्रेवनेस नहीं थी, कुछ भी बहादुर वाले नेचर नहीं था उसका, लेकिन फिर भी उसने अपना डर निकाल कर अपनी फ्रेंड की जान बचाई. Okay, now let us start reading. In the swamp on the far side of the forest lived Sniffles, the crocodile. Sniffles was always shedding big crocodile tears or going sniff, sniff. एक मडी जगह पे, स्वैम्प एक मडी जगह होती है. क्रोकोडाइल्स तो हमेशा पानी में ही रहते हैं और पानी के पास जो थोड़ी सी लैंड होता है वहाँ आते हैं बाहर. ये लोग बिल्कुल सूखी जगह पर नहीं रहते हैं, इन लोग वहाँ ऐसी जगह रहते हैं जहाँ पानी भी हो और लैंड भी हो. ओके, तो एक मिट्टी वाली जगह पर एक क्रोकोडाइल रहता था जिसका नाम था स्निफल्स. और स्निफल्स की क्या आदत थी, वो हमेशा रोता ही रहता था. छोटी छोटी बात पे वो रोता ही रहता था, हमेशा स्निफ करता था. मीन्स वो जो रोने की आवाज़ आती है ना, ऐसे करके हमेशा रोने वाली आवाज़ निकालता रहता था. Even his mum was quite tired of him and would say, "Stop sniveling and crying. Start behaving like a crocodile. Go hunt for your food." उसकी मम्मी भी उससे परेशान हो गई थी. स्निफल्स की जो मम्मी थी वो भी स्निफल्स से बहुत परेशान हो गई थी कि ये हमेशा रोता रहता है, जब भी देखो तो इसको और कोई काम ही नहीं है, हमेशा किसी न किसी बात की कंप्लेन करता रहता था. ओके, स्निवलिंग मीन्स जो हमेशा रो के किसी न किसी छोटी छोटी बात के बारे में कंप्लेन ही करता रहता था. तो उसकी मम्मी ने कहा कि अब तुम खुद से जाकर अपना खाना ढूंढो. Sniffles would burst into tears at the thought of eating another animal. So Mom and Dad had to feed Sniffles every day. Sniffles जो था ना, वो और दूसरे क्रोकोडाइल्स की तरह नहीं था. जैसे दूसरे क्रोकोडाइल्स जो होते हैं वो एक तो डरावने भी लगते हैं, बहुत ही वो लोग ऐसे लगते हैं कि जैसे दूसरे एनिमल्स के ऊपर दूसरे एनिमल्स उनसे डरते हों. लेकिन ये जो स्निफल्स था ना, ये बिल्कुल दूसरे क्रोकोडाइल से बिल्कुल अलग था. उसको दूसरे एनिमल्स को मारने में बहुत दुख होता था. वो बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि मैं किसी दूसरे एनिमल्स को दुख पहुंचाऊं. तो उसके मम्मी और डैडी थे, उन लोगों को स्निफल्स के लिए खाना लाना पड़ता था, उसको खिलाना पड़ता था, क्योंकि वो खुद से जाकर हंटिंग करता ही नहीं था. Sniffles did not want to be a crocodile. "I am so ugly," he thought, bursting into tears. He did not even live like crocodiles did. Sniffles जो था ना, वो उसकी और एक क्या कंप्लेन होती थी कि वो बहुत ही अगली है, मीन्स बहुत ही बदशक्ल है, सुंदर नहीं है, और वो रोता रहता था इस वजह से
और वो दूसरे क्रोकोडाइल्स की तरह बिल्कुल भी बिहेव नहीं करता था। जैसे और क्रोकोडाइल्स जो होते हैं वो लोग हमेशा अपने हंटिंग के लिए तैयार रहते थे और दूसरे क्रोकोडाइल्स के साथ खेलते थे और बहुत ब्रेवरी वाले गेम्स खेलते थे, लेकिन ये स्निफल्स जो था ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। ये सारे क्रोकोडाइल से बिल्कुल अलग था, बहुत ही सॉफ्ट हार्टेड, जिसको कहेंगे उसका दिल बहुत ही नरम था, दूसरों को बिल्कुल भी वो दुख नहीं देना जानता था। His friend was Punch, a golden yellow butterfly. Now, हम लोग जो होते हैं, आप भी अपने क्लास के फेलो जो होते हैं उनसे फ्रेंडशिप करते हैं। आप किसी टाइगर या लायन से तो जाके फ्रेंडशिप नहीं करेंगे, है ना स्टूडेंट्स। लेकिन ये स्निफल्स जो था ना क्रोकोडाइल, इसकी अपने इस सॉफ्ट नेचर की वजह से इसका कोई भी क्रोकोडाइल फ्रेंड नहीं था। इसका फ्रेंड कौन था? एक बटरफ्लाई। इसने अपनी फ्रेंडशिप एक बटरफ्लाई से कर रखी थी जिसका नाम था पंच। पंच wanted to be a big and strong. So Punch always had her feeler curled into a fist saying, "Look out, I will punch you in the mouth." Now ये बटरफ्लाई जो होती है वो तो बहुत ही सॉफ्ट होती हैं, बहुत ही नाजुक होती हैं, डेलिकेट होती हैं। बटरफ्लाइज उनको हल्का सा भी पकड़ो तो उन लोग मर जाती हैं, ज़ोर से अगर पकड़ लो तो, है ना। लेकिन ये जो बटरफ्लाई थी ना, इसका नेचर अलग था। ये बहुत ब्रेव थी, अपने हार्ट से बहुत ब्रेव थी। ये कैसे खेलती थी क्रोकोडाइल के साथ? हमेशा अपने वो जो विंग्स होते हैं ना, अपने विंग्स को कर्ल कर लेती थी, यानी कि गोल गोल करके वो एक फिस्ट बनाती थी। व्हाट इज़ अ फिस्ट? हम लोग अपने हाथ की उंगलियां जो है वो ऐसे मोड़ लेते हैं तो मुक्का बन जाता है ना, तो वो भी अपने विंग को कर्ल करके वो फिस्ट बनाती थी और स्निफल से खेलती थी। कहती थी कि देखो मैं तुम्हारे मुंह पर एक पंच करूँगी। ओके स्टूडेंट्स, नाउ they made a very funny pair. Sniffles swimming with Punch perched on his head. ये दोनों की फ्रेंडशिप जो थी ना बहुत ही फ़नी लगती थी, बहुत ही फ़नी पेयर बनाते थे दोनों, क्योंकि क्रोकोडाइल एक तो बहुत ही डेंजरस एनिमल और बटरफ्लाई बिल्कुल डेलिकेट इंसेक्ट, तो इन दोनों की फ्रेंडशिप देखकर बहुत ही फ़नी लगता था। ओके और ये लोग कैसे खेलते थे? स्निफल्स जो था वो पानी में स्विम करता रहता था और जो पंच थी वो उसके हेड के ऊपर, उसके सर के ऊपर बैठी रहती थी। The other crocodiles would laugh and make fun of them. और जो दूसरे क्रोकोडाइल्स थे ना, वो लोग इन दोनों को देखकर, ये पंच और स्निफल्स को देखकर बहुत हंसते थे, बहुत मजाक उड़ाते थे कि ये दोनों की फ्रेंडशिप भी कैसी है। हाउ कैन अ क्रोकोडाइल एंड अ बटरफ्लाई बी फ्रेंड? वो लोग हंसते भी थे और सब यही सोचते थे कि ये कैसा क्रोकोडाइल है, ये इसने एक बटरफ्लाई से फ्रेंडशिप कर रखी है। सब उन लोगों की मजाक उड़ाते थे। फन, दे मेक fun of them. That did not bother Sniffles. He continued crying, sniffling and being friends with Punch. और ये जो Sniffles था ना, इसके ऊपर ये सब चीज़ों का, दूसरे क्रोकोडाइल्स का उसके ऊपर हंसना और मजाक उड़ाना उसको कुछ असर नहीं होता था। That does not make any difference to the Sniffles. वो जैसा था वो वैसा ही रहा। कैसा था स्निफल्स? He continued crying, sniffling and being friends with Punch. वो जैसा था हमेशा रोता रहता था, हमेशा उसकी रोने की आवाज़ आती रहती थी, हमेशा कंप्लेन करता रहता था और उसने अपनी फ्रेंडशिप पंच से तोड़ी भी नहीं। ओके नेक्स्ट, वन सनी आफ्टरनून Punch settled herself near Sniffles' ear and told him, "I have seen two men come this way with guns.
They want to kill crocodiles for their skins. हमेशा की तरह वन आफ्टरनून पंच एंड स्निफल्स दोनों एक साथ खेल रहे थे और पंच ने कुछ देखा, तो उसने जो भी देखा उसने स्निफल्स के कान में हल्के हल्के बताया। क्या बताया स्निफल्स ने पंच ने स्निफल्स को? उसने बताया कि उसने 2 मैन देखे हैं। शी सॉ 2 मैन, 2 आदमियों को देखा है और द मैन हैड गन्स, उन मैन के पास गन्स थी। और पंच को पता था कि ये जो गन लेकर जो मैन आए हैं वो लोग क्रोकोडाइल्स को हंट करने आए हैं, और क्रोकोडाइल से उन लोग को क्या फ़ायदा होता था? उन लोगों को क्रोकोडाइल्स की स्किन चाहिए थी, इस वजह से वो लोग क्रोकोडाइल्स को मारने आए थे। They wanted to kill crocodiles for their skins. Don't these men have skins of their own? Asked a puzzled Sniffles. Sniffles जो था ना बहुत ही इनोसेंट था, बहुत सीधा था। उसको जब पंच ने बताया कि ये मैन क्रोकोडाइल की स्किन के लिए उन क्रोकोडाइल्स को मारने आए हैं, तो स्निफल्स ने बटरफ्लाई से पता क्या पूछा पंच से? उसने पूछा कि क्या इन मैन के पास अपने खुद की स्किन नहीं है जो ये लोग क्रोकोडाइल्स की स्किन के लिए आए हैं? तो पंच बहुत ही समझदार थी। स्निफल्स के सामने, स्निफल्स बहुत इनोसेंट था, स्निफल्स के सामने पंच जो थी वो ज़्यादा इंटेलिजेंट थी स्निफल्स से, तो उसने उस वक्त टाइम वेस्ट नहीं करा। पंच ने उसने कहा आई डोंट नो स्निफल्स, टेल द अदर क्रोकोडाइल्स एंड हाइड। उसने पंच ने फ़ौरन जल्दी से उसको क्या कहा, उसको क्या ऑर्डर करा क्रोकोडाइल स्निफल्स को? उसने कहा कि तुम ये सब बात छोड़ो और पहले जाकर दूसरे क्रोकोडाइल से कह दो कि वो लोग छुप जाएं। कि पंच, दे माइट शूट यू। ओह व्हाट विल आई डू, सेड स्निफल्स सॉबिंग। तो जो पंच थी ना, उसने कहा कि स्निफल्स तुम भी तो बटरफ्लाई हो, वो लोग तुम्हें भी मार सकते हैं। तो स्निफल्स जो था वो बहुत घबरा गया। उसने कहा अब मैं क्या करूं, और हमेशा की तरह उसने फिर से रोना शुरू कर दिया। People catch butterflies with nets and pin them to a board. My grand-aunt told me, said Punch and flew away. पंच जो थी ना, मैंने अभी आपको बताया था, पंच वॉज वेरी इंटेलिजेंट। तो उसको क्या याद आया कि उसकी ग्रैंड आंट ने उसको स्टोरी सुनाई थी, और उस स्टोरी में उस ग्रैंड आंट ने ये भी बताया था कि पीपल कैच बटरफ्लाइज विथ नेट्स। बटरफ्लाइज को किस तरह हंट करते हैं मैन? नेट से हंट करते हैं, और उनको क्या करते हैं, बटरफ्लाइज को अपने बोर्ड में पिन कर देते हैं। क्यों? उनकी ब्यूटी के लिए, उनके कलरफुल विंग्स के लिए। तो उसने ये कहते ही पंच जो थी ना वो फ़ौरन उड़ गई वहाँ से। The other crocodiles heard Sniffles crying and shouting, "Men coming to kill us! Hide! Hurry! Hide!" At first, the other crocodiles did not believe Sniffles, but then they heard the men's footsteps. जिस तरह पंच ने स्निफल्स से कहा था कि तुम दूसरे क्रोकोडाइल्स को कहो जल्दी से कि वो लोग भी छुप जाएं, लेट देम हाइड देमसेल्व्स, क्योंकि मैन किस लिए आए थे? क्रोकोडाइल्स को मारने आए थे गन से, है ना। तो उसने जल्दी से स्निफल से कहा तुम अपने दूसरे क्रोकोडाइल्स को जल्दी से इन्फॉर्म कर दो इस बारे में। और वो जो था स्निफल्स वो रोते रोते और चिल्लाते चिल्लाते जा रहा था, सारे क्रोकोडाइल्स को इन्फॉर्म कर रहा था कि सब छुप जाओ, जल्दी छुप जाओ, यहाँ मैन आए हैं हम लोगों को मारने के लिए। तो सारे क्रोकोडाइल्स जो थे ना, उसको स्निफल्स को
ज़्यादा सीरियसली नहीं लेते थे। दे नेवर टुक हिम सीरियसली। उन सारे जो क्रोकोडाइल्स थे ना, वो लोग तो इसको समझते थे ये बिल्कुल भी ब्रेव नहीं है, किसी काम का नहीं है, ही कैन नॉट डू एनी थिंग, है ना। तो उसको तो बिल्कुल ऐसे समझते थे, बेकार समझते थे। तो उन लोगों ने दे डिड नॉट बिलीव स्निफल्स, उन लोगों ने स्निफल्स की बात को बिलीव नहीं करा। और जब उन लोगों ने खुद से मैन के फुटस्टेप्स सुने, वो जो मैन चल चल के आ रहे थे ना वहाँ पर घास के ऊपर, तो उन लोगों ने जब मैन के चलने की आवाज़ सुनी, उनके फुटस्टेप्स की आवाज़ सुनी, तब क्रोकोडाइल्स जो थे ना वो लोग, तब उनको बिलीव हुआ कि हाँ सच में मैन आए हैं। The crocodiles went deep into the river and left some rotten logs floating on the water. Crocodiles ने क्या करा, उन लोगों ने, वो लोग, क्योंकि क्रोकोडाइल्स को तो स्विमिंग भी आती है ना, क्रोकोडाइल्स वाटर में भी रह सकते हैं और क्रोकोडाइल्स जो है वो लैंड के ऊपर भी रह सकते हैं। तो अपने आप को सेफ रखने के लिए क्रोकोडाइल्स ने क्या करा, वो लोग पानी के, रिवर के डीप वाटर में स्विम करके चले गए। और क्या करा उन लोगों ने पता है, उन लोगों ने जो रॉटन लॉग होते हैं, लॉग क्या होती है, व्हाट इज़ अ लॉग, लॉग जो ट्री के जो बड़े बड़े टुकड़े होते हैं, टूटे हुए ट्री का ट्रंक जो होता है, उसको जब काट दिया जाता है तो उसको लॉग कहते हैं। तो जो लॉग बहुत पहले से पानी में पड़े रहते हैं तो वो ख़राब हो जाते हैं ना, दे गेट रॉटन, वो सड़ जाते हैं। तो जब सड़ जाते हैं तो उनकी जो स्किन होती है, लॉग, ऐसा लगता है जैसे कि वो क्रोकोडाइल हो। तो इन क्रोकोडाइल्स ने क्या करा, ये रॉटन लॉग्स को पानी में छोड़ दिया और ख़ुद अपने आप को सेफ रखने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए वो लोग डीप वाटर में स्विम करके नीचे, रिवर के नीचे तक चले गए। The men shot at the logs which looked like crocodiles from afar. The men could not see any crocodiles, only hundreds of butterflies that flew into their faces and hair. उन मैन को क्या लगा कि ये जो रॉटन लॉग हैं वो क्रोकोडाइल्स हैं, और उन लोगों ने उन लॉग के ऊपर शूट करना शुरू कर दिया। दे स्टार्टेड शूटिंग एट द रॉटन लॉग्स। द मैन कुड नॉट सी एनी क्रोकोडाइल्स। फिर क्या हुआ, वो पंच जो थी, रिमेंबर पंच द बटरफ्लाई जो थी ना, वो स्निफल्स की फ्रेंड थी, है ना। तो यहाँ स्निफल्स क्यों और उसके सारे फ्रेंड्स को बचाने के लिए पंच ने क्या करा, अपनी सारी बटरफ्लाइज को बुलाया और इन मैन को शूटिंग करने में डिस्टर्ब किया, बहुत डिस्टर्ब किया। सारी बटरफ्लाइज ने पता है क्या करा, उन सब बटरफ्लाइज ने उन मैन के ऊपर फ्लाई करने लगी, उनके फेस के ऊपर, उनके हेयर के ऊपर। तो वो लोग बहुत बुरी तरह डिस्टर्ब हो गए और शूट भी नहीं कर पाए। ओके, तो इस तरह क्या हुआ, पंच ने उन लोगों को बहुत डिस्टर्ब करा और उसने पहले ही इन्फॉर्म कर दिया था क्रोकोडाइल्स को छुप जाने के लिए, है ना। Shaking their heads and trying to brush off the butterflies, they said, "There are no crocodiles here. We will bring nets and catch butterflies." And off they went. All the crocodiles got together and thanked Punch and the other butterflies. जब मैन ने देखा, दोनों मैन ने देखा कि यहाँ पर तो क्रोकोडाइल्स नज़र ही नहीं आ रहे हैं, सिर्फ बटरफ्लाइज ही भरी पड़ी हैं यहाँ, और जो हम लोगों को शूट भी नहीं करने दे रही हैं। तो इन दोनों ने क्या सोचा कि यहाँ पर, इन दोनों को लगा कि यहाँ पर क्रोकोडाइल्स हैं ही नहीं। तो उन्होंने क्या प्लान करा, नाउ नेक्स्ट उन्होंने सोचा कि हम लोगों को क्रोकोडाइल मारने से अच्छा है कि हम लोग अब बटरफ्लाई पकड़ने के लिए आएंगे नेट लेकर। और ये सोचकर दोनों वहाँ से चले गए। नाउ हियर यू सी स्टूडेंट्स कि यहाँ पर इतने डेलिकेट बटरफ्लाइज जो थी, उन्होंने इतने स्ट्रॉन्ग क्रोकोडाइल्स को बचाया। They saved the strong crocodiles from being shot
बाय द मैन। उन मैन से क्रोकोडाइल्स को किसने बचाया? बटरफ्लाइज ने बचाया, है ना। किस तरह बचाया? पहले तो पंच ने इन्फॉर्म कर दिया कि सारे क्रोकोडाइल्स जो है वो छुप जाएं, और फिर जब वो लोग शूट कर रहे थे, वो दोनों मैन जब वो रॉटन लॉग के ऊपर शूट कर रहे थे, तो सारी बटरफ्लाइज ने एक साथ उन दोनों को बहुत डिस्टर्ब करा शूटिंग करते वक्त। तो इस तरह क्रोकोडाइल्स की जान बच गई। और किन्होंने बचाई? बटरफ्लाइज ने। तो जब सारे क्रोकोडाइल्स ने देखा कि ये बटरफ्लाइज ऐसी हैं जिन्होंने हमारी जान बचाई है आज, तो उन सब ने और स्निफल्स ने, सारे क्रोकोडाइल्स ने पंच की और दूसरे बटरफ्लाइज को बहुत थैंक यू कहा। The next day, the crocodiles saw men with nets. Sniffles remembered Punch telling him about nets. Punch, the nets! Come here quick! The men with nets have come. दूसरे ही दिन क्या देखा स्निफल्स ने कि जो मैन गन लेकर आए थे क्रोकोडाइल्स को मारने के लिए, वही मैन नेक्स्ट डे नेट लेकर आए थे। उन लोगों ने देखा था यहाँ तो बहुत सारी बटरफ्लाइज हैं, हम लोग नेट लेकर आएंगे और बटरफ्लाइज पकड़ के ले जाएंगे। तो पंच ने जो है ना स्निफल्स को इस नेट के बारे में बताया था। रिमेंबर कि उसकी पंच की ग्रैंड आंट ने उसको बताया था कि मैन जो हैं वो लोग बटरफ्लाइज को नेट से पकड़ते हैं और फिर उनकी ब्यूटीफुल विंग्स की वजह से अपने बोर्ड पर लगा लेते हैं। ओके, तो स्निफल्स को याद था नेट के बारे में। तो स्निफल्स ने देख लिया कि वही दोनों मैन वापस नेट लेकर आए हैं। वो फौरन समझ गया कि ये लोग अब बटरफ्लाइज को पकड़ने आए हैं। ओके, उसने फौरन जल्दी से उसको इन्फॉर्म करा। पंच से हल्के से चुपके से कहा कि तुम जल्दी से छुप जाओ, वही दोनों मैन जो हैं वो लोग अब नेट लेकर आए हैं। All the crocodiles came to the river bank. The butterflies settled on the heads and backs of the crocodiles. जब देखा सारे क्रोकोडाइल्स ने कि वही दोनों मैन अब बटरफ्लाइज को पकड़ने आए हैं, और बटरफ्लाइज तो उन लोगों की क्रोकोडाइल्स की बहुत अच्छी फ्रेंड हैं, उन लोगों ने तो उनकी जान भी बचाई थी। तो अब सारे क्रोकोडाइल्स ने बटरफ्लाइज को सेव करने के लिए, बटरफ्लाइज को की जान बचाने के लिए अब सारे क्रोकोडाइल्स आगे आ गए। उन लोगों ने, सारे क्रोकोडाइल्स ने अपनी ब्रेवरी दिखाई। वो सारे रिवर बैंक में आ गए। व्हाट इज़ अ रिवर बैंक? नदी का जो किनारा होता है ना, उसको कहते हैं रिवर बैंक। सारे क्रोकोडाइल्स जो थे रिवर बैंक पर आ गए, और बटरफ्लाइज जितनी भी थी वो अपने क्रोकोडाइल्स के ऊपर बैठ गईं। तो a few of the crocodiles made a circle around the men as they came closer. They snapped their jaws. कुछ क्रोकोडाइल्स जो थे ना, उन्होंने क्या करा कि उन दोनों मैन के सर्कल बना लिया। मैन के चारों तरफ सारे क्रोकोडाइल्स आ गए, और उन दोनों मैन को बहुत डराने के लिए उन लोगों ने अपने जॉज स्नैप करना शुरू कर दिए, यानी कि अपना मुंह ज़ोर ज़ोर से खोलना और बंद करना शुरू कर दिया, जिससे कि उनके बहुत ही डेंजरस टीथ नज़र आ रहे थे और उसमें से आवाज़ भी आ रही थी। तो बहुत ही डरावना सा लग रहा था। Sniffles was in the front, gnashing his teeth and whipping his tail around most menacingly. स्निफल्स जो था वो सबसे आगे था। वही स्निफल जो बहुत ही अपने आप को बहुत ही डरपोक रहता था, बिल्कुल भी लड़ाई नहीं लड़ना चाहता था, किसी को भी नुकसान नहीं देना चाहता था। वही स्निफल्स जो था ना,
वही स्निफल्स सबसे आगे था, सबसे ज़्यादा उन दोनों को डराने के लिए। वो ना ही अपने जॉ स्नैप कर रहा था, बल्कि वो अपनी टेल भी वाटर में बहुत ज़ोर ज़ोर से विप कर रहा था, ताकि वाटर भी स्प्लैश करे और बहुत ज़ोर ज़ोर की आवाज़ आए। तो इस तरह स्निफल्स और सारे क्रोकोडाइल्स ने उन दोनों आदमियों को, उन दोनों मैन को बहुत बुरी तरह डरा दिया था। The men were so frightened that they took to their heels and ran right out of the swamp. The other crocodiles were very proud of Sniffles, as he had acted like a real crocodile. Now Sniffles was also proud to be one. वो दोनों जो हंटर आए थे, उन लोग दोनों को इतना ज़्यादा डर लग गया था कि उन लोगों ने कुछ भी नहीं देखा इधर उधर, और वहाँ से बहुत तेज़ी में दौड़ के भाग गए, अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भाग गए। जब वो दोनों चले गए, तब क्रोकोडाइल्स ने, जो दूसरे क्रोकोडाइल्स थे, उन लोगों को स्निफल्स के ऊपर बहुत ही प्राउड फील हुआ। इसलिए प्राउड फील हुआ क्योंकि स्निफल्स भी अब दूसरे क्रोकोडाइल्स की तरह ब्रेव हो गया था। उसके अंदर वो वाली बात नहीं थी बिल्कुल भी। उसने एक रियल क्रोकोडाइल की तरह बिहेव किया, रियल क्रोकोडाइल की तरह एक्ट किया, और स्निफल्स भी अब अपने इस नेचर से बहुत हैप्पी था। ही वॉज वेरी प्राउड एंड वेरी हैप्पी। So students, in the end we learn that a friend in need is a friend indeed. हम लोगों ने ये इसमें देखा ना कि बटरफ्लाई जो है, बटरफ्लाई ने क्रोकोडाइल्स की हेल्प करी और क्रोकोडाइल्स ने बटरफ्लाइज की हेल्प करी, है ना। तो यानी कि दोनों फ्रेंड्स थे और दोनों फ्रेंड्स ने अपने आपको एक दूसरे को हेल्प करके एक दूसरे की जान बचाई। और इस स्टोरी में हम लोग ये भी लर्न करते हैं कि हम लोगों को हर एनिमल को प्रोटेक्ट करना चाहिए।